ये बुलेट आई थी 350, इसमें वायरिंग प्रॉब्लम कर दी थी। ये इसके तार गल चुके थे तो इसकी चार्जिंग नहीं हो रही थी बैटरी, और इसलिए रेस देने पे बंद हो रही थी। अब हमने ये देखो तार भी जोड़ दिए, और इधर से ये भी जोड़ दिया, और एक ये भी। अब ये स्टार्ट हो रही है, चार्जिंग भी दे रही है। माना भैया स्टार्ट। इस मीटर से याद रखना, राइट साइड में भगाएगा तो चार्ज हो रही है ये गाड़ी। नहीं नहीं मारो, अब बैटरी चार्ज हो रही है। प्लस साइड भगेगी तो चार्ज हो रही है, अगर लेफ्ट साइड भगेगी तो नहीं चार्ज होगी रेस देने पर।